दुकान पर आए हैं जहाँ एसियों का मेला लगा हुआ है। विंडो एसी है जो कूलर से भी सस्ता एसी है और ये सिर्फ एक सोलर प्लेट के ऊपर चल जाती है। ये बिजली भी बहुत कम लेता है, सिर्फ 1.5 एम्पेयर ये बिजली लेता है। अगर इसके कमरे साइज की बात की जाए तो 10 बाई 10 कमरे के लिए ये बेस्ट है। वैरायटी आई हुई है। तो अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई तो कमेंट करें, फॉलो करें, लाइक करें, शेयर करें। हमारे व्हाट्सएप नंबर पर राब्ता करें 030294000101 और जोहर टाउन जीवन मार्केट लोअर में हमारी ब्रांच है। शाहिद प्लाजा 11 नंबर में हमारी शॉप है, आप आके देख सकते हैं। अगर आप कहीं और रहते हैं तो आपका लाहौर में कोई होगा तो आप उसे भेज सकते हैं, तसल्ली करवा सकते हैं। के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज।